अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बर्ड्स की शिफ्टिंग कर रहे हैं। ये मेरा कज़न भी आया है। ये हमने कुछ बर्ड्स शिफ्ट कर लिए हैं। इधर हमने लोरी पैरट भी रख दिया है। क्यों भाई, वजनी था पिंजरा कि नहीं? हाँ, काफी वजनी है भाई। पिंजरे बड़े वजनी है। बड़ी मुश्किल से नए क्लोर भी आ गया है, लोरी पैरट भी आ गया है। और ये हमने इनके केज वगैरह भी इधर सेट करके रखे हैं। अभी काफ़ी बर्ड्स हैं नीचे जिनको लाना है ऊपर।